राधे राधे। आप भी अगर मेरी तरह बागवानी के शौकीन हैं, शौक़ रखते हैं, तो आप इन 3 पौधों को तो ज़रूर से ज़रूर ऐड करें। बहुत ही खूबसूरत होते हैं, शुभ होते हैं। ये चांदनी है और ये आपका है अपराजिता का पौधा, बहुत सुंदर लगता है। अब इसका फूल का समय आ गया। वैसे 1-2 फूल तो इसके अभी भी आए थे, देखिए बीज बना हुआ है। बाकी अब ज़्यादा फूल भरने का टाइम आ। और ये मधु मालती, ये देखिए इसकी भी नई नई फुटेर आ रही हैं। तो अब ये सब छोटे से गमले में ही हैं, ज़्यादा केयर की जरूरत नहीं। बहुत खूबसूरत प्लांट लगते हैं, लगाइएगा इन्हें।